बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर राना एडी राना होम्योपैथिक क्लिनिक से आपसे मुखातब हूँ। आज मैं आपको एक सिंगर रेमेडी बताने जा रहा हूँ। जिन हज़रात को खाना खाने के बाद बहुत ज़्यादा डकार आते हैं, इतने डकार ज़्यादा आते हैं, आवाज़ उनकी इतनी तेज़ होती है कि आसपास के लोगों को भी पता चल जाता है और मरीज़ को ऐसे महसूस होता है जैसे मेरा मैदा फट जाएगा। अगर ऐसी कंडीशन है, डकार बार बार आ रहे हैं और बहुत बड़े आ रहे हैं, तो इसमें हमारी बहुत अच्छी मेडिसन है अर्जेंटम नाइट्रिकम। आपने 6 ताकत में इसके 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करने हैं। शुक्रिया।